आप सभी का स्वागत है रवि जॉन फार्मिंग लीडर में। मैं रवि त्यागी, आपका होस्ट एंड दोस्त। मेरे सभी बुजुर्ग और किसान साथियों को मेरा राम राम। तो किसान साथियों, आज हम जानेंगे कि जो अजमेर का एरिया है और वहाँ का जंगल है, उसमें बकरियाँ क्या खाती हैं और स्वस्थ रहती हैं। तो वहाँ नीम और खेजड़ी बकरियों को खिलाई जाती है, उससे उनका ग्रोथ, उनका दूध, उनकी हेल्थ एंड वेल्थ सब कुछ अच्छा रहता है। तो चलिए देखते हैं। किसान भाइयों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। भाई साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे रवि जॉन फार्मिंग लीडर में। जी सर। आज हम आपसे जानेंगे कि जो बकरियां बांध कर खुटबंद रखी जाती हैं और फार्म में बंद की जाती हैं, उनमें और इन चराने वाली बकरियों में क्या फर्क है? क्या फर्क नहीं है, चराई का फर्क कोई फर्क नहीं देता है। फार्म में चराओ तो बच्चा बढ़िया बकरिया दूध देगा, बकरी बढ़िया फूली, बढ़िया फायदा देगा, सब कुछ हो जाएगा इसमें जी। ऊपर। तो ओम जी, ये भाई साहब कौन है? ये हमारे चाचा जी है, जो हमारे जो बकरी का रख रखाव है, इनको चराने के लिए जो फार्म में थी वो तो फार्म में रहती है, उनका अलग है। ये केवल इनको घूम के जो चराने वाले हैं और घुमा के जैसे कैसे लाते हैं, जैसे इनमें जो खर्चा वो कम आता है, बस ये नीम वगैरह है, तो इससे दूध की जो मात्रा होती है वो बहुत ज्यादा होती है और बकरी का जो वेट है वो भी बहुत ज्यादा अच्छा ग्रोथ करता है। नीम और खेजड़ी, नीम तो जो आप क्या बताना चाहेंगे? एक बार नीमड़ा रे खेल दिया रेनू जा खा रही है, मगर जो खिलाओ मक्की जो खिलाओ, मक्की खिलाओ, बाजरा खिलाओ, जो खिलाओ और तेल खिलाओ तो ज्यादा। ज्यादा। एक मिनट कट कर लिया। तो ओम जी, जैसे कि ये आपके काका जी हैं, हाँ जी तो ये तो बहुत इसमें एक्सपर्ट हैं और बहुत सारी बातें ऐसी जानते होंगे। जी जी तो कुछ ऐसी इनसे जानकारी दिलवाइए कि जो कम से कम खर्चे में जी और जब बकरी की अच्छी ग्रोथ हो, अच्छा दूध हो, जी ऐसा कुछ क्या प्रोग्राम है? जी। ये हमारे चाचा जी अपने खुद बताएंगे आपको कि भाई इनके चराने से क्या होता है, दूध वगैरह। चाचा जी जरा बताइए इनको। अच्छा, यहाँ नहीं के नीम खाती है, खेड़ी काकर में चरावा के लिए खर्चा कम पड़ता है, दूध तेज होता है, बकरी में बीमारी नहीं आती है, एक पानी खुला पीती है, एक बटे खेड़ी में बंदी पिए तो खुला पानी पिए, पर पिए तो इसमें बीमारी नहीं आती है जी। इसमें फायदा है, चराने का खर्चा कम पड़ता है। नीम का ये पर्चा। अच्छा, नीम अगर खाती हैं तो उससे भी कुछ फायदे होते हैं? नीम से बीमारी नहीं आती है बकरी में। अच्छा, बकरी में कोई बीमारी कुछ नहीं भी आती? बीमारी नहीं आती है। आप इसको दूध बकरी को खाओ तो अपने भी बीमारी नहीं आती है। अच्छा, अगर नीम खाई हुई बकरी का दूध हम खाएंगे तो हमें भी कोई बीमारी नहीं आती है। डॉक्टर को बहुत जावा की नहीं है बात। हाँ जी, हाँ जी। नीम खाते, नीम आगरा रहता तो कुछ बीमारी नहीं है। डॉक्टर को दवाई पैसा लगे ना तो इसका दूध पीता बीमारी नहीं लगती है, डॉक्टर को जावा की जरूरत नहीं पड़ती है। जो ये नीम खाई हुई बकरी का दूध पिएगा तो डॉक्टर ये कि जैसे नीम खारापन होता है, तो नीम के पहले हम जो दातुन वगैरह करते थे तो वो उसी से करते थे, तो ये नीम खाने से बीमारी वगैरह इससे दूर हो जाती है। ये खाती है, जैसे ये अपने नीम वगैरह और भी जैसे आकड़ा जिसे बोलते हैं वो खाती है, तो उसकी कई प्रकार की ये कच्चे पदार्थ में इनको दवाई मिल जाती है। दवाई मिल जाती है, इससे बच्चा बीमार नहीं होता है। तो और आप चाचा जी क्या कहना चाहेंगे बकरी पालन के बारे में? बकरी का पालन में यही ऐसा कि नीमड़ा, एरुजा, खेड़ी, ये बमो 4 महीने चरावाना तो आगे बीमारी को नहीं आवे। अच्छा, सफट दूध हो दूना, फिर आदमी पिए जो कोई फुलीजे भी दूध हूँ, फिर बीमारी को नहीं। तो चाचा जी, जैसे ये स्रोही नस्ल है, हाँ। स्रोही नस्ल है, इसकी जो बकरे हैं वो अगर अच्छे से पालन पोषण किया जाए तो वो अपना वेट कितना वजन बढ़ा लेते हैं? कितने वेट? वो तो आप जो माल चराओ जितना वजन बढ़ा लेगा, फिर भी 100 किलो को हो जाता है, 50 किलो को हो जाता है, 80 किलो को हो जाता है। अच्छा, चराओ तो माल बढ़ेगा, तो बकरी चरेगा माल बढ़ेगा। 4 महीने चराओ खेजड़ी, नीमड़ा, 4 महीने चराओ बम्बूल, तो इसकी बकरी का बीमारी नहीं आती है, दूध में बीमारी नहीं आती है, कीटाणु नहीं मरता है, डॉक्टर फाकता है, कुछ दवाई दारू कोई जरूरत नहीं है दे बाकी। अच्छा, बकरी को कोई जरूरत नहीं है, नीमड़ा आंकड़ा खाती है तो दवाई की जरूरत नहीं पड़ती है।
ये बात है। ओम जी, अगर जैसे हम और आप चाचा जी को सब में बातें करते हुए जो हमारे फार्मर या किसान भाई देख रहे हैं जो और बकरी पालते हैं, जी अगर वो कोई जैसे मान लिया छोटी मोटी कोई बीमारी हो जाती है या कोई हमारा किसान भाई, हमारे भाई हैं जो भी किसान हैं, अगर उनके कोई दिक्कत हो जाए, होता क्या है कि यहाँ तो बहुत ज़्यादा पाली जाती हैं, हमारे यूपी और अदर स्टेट में थोड़ी कम पाली जाती हैं, तो वहाँ उनके इलाज के लिए कोई ऐसे ऑप्शन नहीं है। अगर किसी को कोई दिक्कत हो जाए और वो आपसे कोई सलाह लेना चाहे बीमारी की या कोई और आपसे सलाह लेना चाहे बकरी के बारे में, तो ऐसा कोई आप अपना नंबर बताएं जिससे कि वो आपसे जानकारी ले सके। जी, मेरा 8058970396 ये मेरे नंबर है। इस पे मेरे को कांटेक्ट करके आप किसी भी बीमारी के बारे में पूछ सकते हो। हमारे चाचा जी द्वारा जैसे डॉक्टर वगैरह वहाँ आते हैं तो वो मतलब बहुत ज़्यादा उनको वो दिला देते हैं, तो वो उससे भी थोड़ा इनका हट के इलाज है। हम वो डॉक्टर वगैरह का इतना नहीं लेते। जैसे इनको दस्त हो गई तो ये मतलब इनका जो है प्राकृतिक इलाज है। जैसे अपन चाय होती है, जो चाय अपन डाल के पीते हैं, वो कच्ची चाय ये जो चाचा जी वो दे के इनको मतलब दस्त ठीक कर लेते हैं। अच्छा। और जुकाम का जो इनको लगता है जैसे कि जुकाम वगैरह लग गई हो ऐसा, तो ये मतलब बहुत अच्छे से मतलब इनके बच्चे को है वो है, तो ये अपने घुमाने से और जो इनके प्राकृतिक इलाज है उस तरीके से ये मेंटेन कर लेते हैं। मतलब इनका ये दवाइयों में इतना पैसा खर्च हमारा नहीं होता है। ओम जी, एक चीज और मैं आपसे जानना चाहूंगा कि मैंने देखा है जैसे आप एकदम पढ़े लिखे राजस्थानी हो जी भाई, आप पढ़े लिखे राजस्थानी हो और फिर भी आपने जो है अपने कानों में मुर्गी डाले हुए हो जी। तो ये कानों में मुर्गी डालने का मतलब ये शौक है या एक परंपरा है कि डालना ही पड़ेगा? नहीं नहीं, परंपरा है। ऐसे जैसे परंपरा नहीं है, जो हमारे राजस्थानियों की जो खूबी होती है, जैसे चाचा जी के पगड़ी है। इस बकरी का कान काटे हुए शौक के लिए काटोड़ा है। अच्छा, कान भी काटा हुआ वो शौक के लिए है। ये पगड़ी है, ये अपने हिंदू धर्म है। जी जी, हिंदू धर्म पगड़ी बन कोई मर्द नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल। मूत बन कोई मर्द नहीं है। ये मूत पगड़ी नहीं रखता तो मर्द नहीं है। अच्छा, ये बात है। तो ऐसे ही तुमने जो है पढ़े लिखे होके सब कुछ करने के बाद भी फिर भी जो है कान छिदाए हैं और मुर्गी डाले हुए हैं। हाँ जी, हाँ जी। मतलब बिल्कुल ओम जी, लगता है कि एक जो राजस्थानी बंदा है और एक पढ़ा लिखा और नई पीढ़ी का बंदा है, जी जी। तो और आप पढ़े लिखे भी हो और आप और कुछ अपने बारे में बताएं। जी देखो, स्वामी विवेकानंद जी थे, वो भी अपनी मतलब बहुत पढ़े लिखे, उन्होंने तो अपने जैसे बहुत हाई लेवल के थे, उन्होंने अपने धर्म के बारे में भी बताया। वो भी अपनी पगड़ी और अपनी वेशभूषा उन्होंने भी मतलब जो है धोती वगैरह वो पहनी थी। तो पढ़ने के साथ साथ अपनी सांस्कृतिक और अपनी वेशभूषा को भी नहीं छोड़ना चाहिए अपन को। अपने पढ़े लिखे की बात की तो मेरा भी मैंने छोटा सा एक चैनल खोल रखा है, ओम गोट सिरोही फार्म के नाम से। अच्छा, आपके चैनल का नाम है चैनल का सिरोही फार्म? जी जी। तो ये तो बड़ी अच्छी बात है। जी। किसान साथियों, आप मुझे तो प्यार देते ही हो और मेरी वीडियो देखते हो और मुझे फॉलो करते हो। सभी जो भी गोट पालना चाहते हैं या गोट खरीदना चाहते हैं या उसकी बीमारी के बारे में कोई जानकारी लेना चाहते हैं, तो वो सभी भाई जो है ओम जी का चैनल सब्सक्राइब करें और वहां से बकरियों के बारे में जानकारी लेते रहें। तो ओम जी, आपने ये सभी जानकारी दी, ये जानकारी देने के लिए आपका चाचा जी का बहुत बहुत धन्यवाद। तो साथियों, आपने ये वीडियो देखी और ओम जी के और उनके चाचा जी के विचार सुने। अगर आपको ओम जी की और वीडियो या उनसे और कोई जानकारी लेनी है, उनके चैनल से जानकारी लेनी है, तो डिस्क्रिप्शन में उनके चैनल का लिंक है, आप वहां से उन्हें फॉलो कर सकते हैं और उनका चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि आपकी जो छोटी मोटी समस्याएं हैं वो वहां से देख के ओम जी से बात करके या उनके चैनल से वीडियो देख के आप अपनी खत्म कर सकें। तो ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, ये मेरी कोशिश, ये राजस्थान के जंगलों में घूमने की कोशिश अगर आपको अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं, जिससे कि मैं दौड़ दौड़ कर, जैसे आप देख रहे हैं मेरे पीछे
ये पहाड़ की श्रृंखला है कि पहाड़ियों में मैं आपके लिए वीडियो बनाने के लिए घूम रहा हूं, उसमें मेरी हिम्मत बढ़ती रहे। आपने ये टाइम देकर वीडियो देखी, उसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं रवि त्यागी, रवि जॉन फार्मिंग लीडर से।